हेलो कबीर जी, कैसे हैं आप? बस कंगना जी, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हो? क्या चल रहा अभी तो आपको पता ही है क्या चल रहा है, थोड़ा इधर उधर हो गया है मामला बच्चा। ठीक है। आई एम हियर टुडे विद सलोनी गौर। ऑब्वियसली शी नीड्स नो इंट्रोडक्शन। अनदर वे ऑफ इंट्रोड्यूसिंग हर इज कंगना रनआउट। Now, Saloni has been all over the internet. She takes a very interesting take on different controversies, scenarios, news events which take place, Bollywood, etc. I have no idea what she's thinking right now when I'm saying all this. But over to the first question, Saloni. Do you think that the problem with being famous is answering repetitive questions again and again, which the journalists keep asking you? But see, I don't see it as a problem. I mean, मुझे इस चीज से तो क्या ही फर्क पड़ेगा। अब वो questions के answer रट चुके हैं तो it's more like effortless हो जाता है इसमें, तो कि effort भी नहीं जा रहा है कुछ, तो ठीक ही है। नए questions होंगे, ज्यादा सोचना पड़ेगा और मैं आलसी हूँ काफी, तो चलेगा। चलता है। अच्छा, चलो ठीक है। अच्छा, now over to another part. You know, I mean, obviously your take on certain issues is very funny and you mix it up with the whole Bollywood mimicry thing. Kangana Ranaut, of course, has been one thing, and you had the distinction, I would put it that way, of being in a Twitter spat with her, and also she objected to certain videos. So what is your take on that? Because apparently there was a time also when you were very fond of Kangana. You know, you've seen Queen a number of times. I'm still very fond of her acting. Right. She's definitely wonderful. I even saw Dhakad. So Kangana ki acting to usme bhi sahi hai. So ओवरऑल फिल्म जो जैसी है वो तो अलग चीज है, बट हाँ उन्होंने तो एक्टिंग अच्छी की है। एंड व्हाट हैपेंड ऑन ट्विटर वाज कि वो तो काफी पहले की भी बात है, एंड आई स्टिल थिंक दैट शी वाज वेरी वेरी व्हाट शुड आई से, मुझे तो बहुत सस्ते में छोड़ दिया था उन्होंने, मैं ऐसा कहूंगी। मतलब व्हेन शी वाज ऑन ट्विटर, वो सबको तो एकदम राशन पानी लेके चढ़ जाना जो बोलते हैं ना, वैसा होता था बाकी सबके साथ। मुझे फिर भी बहुत इजीली उन्होंने जाने दिया, सिर्फ दो चार बातें कही जो कि मुझे बहुत फनी लगी थी। मैं रात में बैठ कर पढ़ रही थी, सेड समथिंग लाइक इवन माय शिट सेल्स, तो दैट वाज वेरी वेरी ह्यूमरस टू मी। और मुझे ऐसा लगता है कि जब आप किसी के ऊपर दो चार जोक्स मारते हो तो फिर आपको भी मतलब इतना तो थोड़ा हार्ड थिक स्किन्ड हो जाना चाहिए कि अगर सामने से भी कुछ आ रहा है तो फिर ले लो, उतना जल्दी इजीली ऑफेंड नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने मुझे कुछ बोला तो मुझे तो उल्टा हंसी ही आई थी कि यार ये क्या, मतलब कंगना ने ट्वीट पढ़ा होगा मेरा, फिर क्या सोच के ये सब लिखा होगा, तो वो सब सोच के मैं तो खुशी थी। एंड हाँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, फिर कुछ दिन बाद उनका अकाउंट सस्पेंड हो गया तो फिर वो और हिलेरियस हो गया कि ये क्या ही सीरीज ऑफ इवेंट्स हुए हैं। ओके, फेयर एनफ। Achha, another thing, you know, looking at the timeline of your success story, really, I believe you started creating videos for YouTube, etc., in 2017, and it was around maybe in 2019, Jan type, that, you know, you really went viral with the whole Nazma Appa thing. Now, in between that 1.5-2 year stage which was there, what I want to know is how difficult was it for you to actually, you know, go viral? You know, like when you go viral, of course, then it becomes an overnight success and, you know, people start approaching you, etc. But how difficult was that process? Or it wasn't difficult that, you know, you started making videos and immediately they started getting a lot of reactions and views. So what was that process like? When I started, I had a private account. I didn't want any views. I mean, jo mere 100 followers the, jo mere 100 dost the, jinhe main janti thi, I just wanted them to see my work. I didn't want a huge audience ki sab log mere videos dekhe. Wo mera गोल ही नहीं था। आई नेवर थॉट दैट आई वुड बी मेकिंग मनी आउट ऑफ दिस, ये सब सोच के किया ही नहीं था। इट वॉज प्योरली फॉर माई एंटरटेनमेंट। इंटरेस्टिंग। एंड यू नो, यू आर ओनली 22? या। वाओ। सो हाउ डज इट फील टू बी सो फेमस एट सच अ यंग एज? इट फील्स नॉर्मल। आई मीन, मुझे ऐसे कोई, हाँ मतलब कभी कभी ऐसा फील होता है, जैसे अभी मैं मेट्रो में जाती हूँ कभी कभी, तो वहां लोग पहचान जाते हैं, तो वो थोड़ा अच्छा फील होता है कि हाँ आपको लोग रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। वो मतलब बचपन से ही वैसा तो रहा है कि बचपन से ही स्टेज पर एक्टिव थे और हमें उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। अगर हमारे पेरेंट्स बोल देते थे कि रिश्तेदारों के सामने कुछ करके दिखाओ, तो वो हमेशा से तालियां कुछ सुनने की आदत थी और मजा आता था कि हाँ हमें हमें कोई
हमें तो अगर तालियां बजा रहा है कोई हमारी तारीफ कर रहा है तो हम खुश होंगे. बट हाँ अच्छा लगता है वो ऐसा. बाकी वही होता है ना कि आपकी फैमिली और फ्रेंड्स आपको ग्राउंडेड ही रखते. तो मेरी मेरे घर में अभी भी वही सारी बातें होती हैं. अगर हम क्योंकि हम वही मिडिल क्लास फैमिली से आए, अगर हम अभी भी कुछ बोल देते हैं, अगर हम अपनी औकात से बाहर जाकर कुछ बोल देते आज हमें ये करना है वो करना है, तो तुम क्या, तुम पैसे इतने क्यों उड़ा रहे हो, कर रहे हो. दादी जो है ना मेरी, आपने वीडियोस में देखा होगा, वो रियल लाइफ में उतनी ही सैवेज है. तो वो ऐसा एक रिप्लाई करेंगी ना कि अगर हम उड़ना चाह भी रहे होंगे ना हवा में, वो नीचे ले आएंगे खींचकर हमें. तो कभी ऐसा कोई फील नहीं आता, नॉर्मल ही लगता है. रोज सुबह वही डेली रूटीन जो हमेशा से था, बस एक कॉलेज जाना बंद हुआ है और सेट शूट्स होते हैं तो वहां लोग पहचानते हैं तो वो अच्छा लगता है. बट हाँ बाकी सब नॉर्मल ही है. एंड व्हाट लाइक इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स एटसेट्रा, व्हाट एग्जैक्टली आर योर फ्यूचर प्लान, व्हाट विल बी सीइंग यू इन लाइक यू नो योर फ्यूचर प्रोजेक्ट्स एटसेट्रा. कैंपस डायरी सीजन 2 फॉर श्योर. और बाकी एक दो चीजें हैं वो अभी तो मैं नहीं बता सकती थोड़ा. अच्छा, दैट्स अंडर रैप्स. ओके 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 कूल. ओके बट इट वाज नाइस टॉकिंग टू यू, वेरी इंटरेस्टिंग टॉकिंग टू यू. टेक केयर एंड थैंक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग टू अस. यू टू. थैंक यू.